राजस्थान समेत गुजरात, पंजाब, जम्मू कश्मीर में टला मॉक ड्रिल। जी हाँ, गुरुवार को पाकिस्तान सीमा से सटे राज्यों में मॉक ड्रिल होनी थी, परंतु ऑपरेशन शील्ड के तहत होने जाने वाले मॉक ड्रिल को डिले कर दिया गया है। बता दें कि अभ्यास ऑपरेशन शील्ड के तहत गुजरात, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में आयोजित होना था। राजस्थान, गुजरात, हरियाणा और जम्मू कश्मीर की सरकारों ने कहा है कि यह मॉक ड्रिल प्रशासनिक कारणों से स्थगित कर दिया गया है। साथ ही किसी भी राज्य की सरकार ने मॉक ड्रिल की अगली तारीख नहीं बताई। राजस्थान से जुड़ी ऐसी ही खबरों को हर दिन जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।